السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سورة بقرة کی آخری آیات آپ کے سامنے رکھا ہے اس مناسبت سے کہ اسلام کے بنیادی عقائد یعنی ارکان اسلام ارکان ایمان عقائد عقد سے ہیں. عقد کا معنی عربی زبان میں گھیرا ہے ماننا. اسلامی اصطلاح میں ارکان ایمان یا بنیادی عقائد کا معنی یہ ہے کہ دل کے مضبوط پختہ معرفت پہچان اور ایک علم عقیدہ تعلق اور روابط کا معنی عقیدہ اور ارکان ایمان ہے. یہ ہمارے پاس سات ارکان ہیں. سب سے پہلا رکن اللہ پر ایمان لانا اور تمام فرشتوں پر جن میں سر فرشت جبرائیل میکائیل اسرافیل اسرائیل وغیرہ اور آسمانی کتابوں پر توریت انجیل زبور صحف ابراہیم قرآن کریم جو آخری کتاب ہے اور رسالت پر ایمان تمام نبیوں کے رسول اور نبی ہونے پر آخری رسول محمد الرسول اللہ پر ایمان رکھنا آخرت کی اور قیامت کے آنے اور حساب کتاب پر ایمان رکھنا اور تقدیر خیر شر یہ سب اللہ کے طرف ہونے پر پختہ عقیدہ ایمان اور آخر میں موت کے بعد آخرت کی زندگی پر بلکہ یہ پہلے آ چکا ہے. یہ چھ ارکان اسلام ہیں. چھ ارکان اسلام ہیں. اس کی تفصیل بعد میں آئیں گے لیکن آج ہم ارکان ایمان کے چھ ارکان ایمان کے پہلا رکن اللہ کے بارے میں مختصر بتا دیں گے کہ اللہ کے بارے میں دنیا کے دو گروہ ہیں. ایک وہ دہری کمیونسٹ لوگ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں اور سرے سے انکار کرتے ہیں اور دوسرے وہ لوگ جو مجوسی وغیرہ ہیں اللہ کو مانتے ہیں لیکن ایک نہیں مانتے دو الہوں کے قائل ہیں خیر اور شر یزدان اور اہرمن ان دونوں کا مشترکہ مجوسیوں کا لفظ خدا ہے جو ہم ترجمے میں استعمال کرتے ہیں اللہ کے لیے. یہ دو گروہ ہیں یہ تو بالکل ہٹے ہوئے ہیں. تیسرے مشرکین مکہ ہے. اللہ کو تو مانتے ہیں ایک ہی مانتے ہیں مگر ساتھ ساتھ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو شریک کرتے ہیں. غیر اللہ کو شریک کرنے میں اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ عیسائی بھی اللہ کو مانتے ہیں لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شریک بناتے ہیں. یہود بھی اللہ کو مانتے ہیں یہودی حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ان کمیونسٹ پر یہ رد کے طور پر فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات آسمانوں کی اس عظیم خلقت اور اس میں جو کائنات میں سیارے ہیں ستارے ہیں سورج ہیں چاند ہیں زمین کے عجائبات یہ سارے کے سارے خود کے خود پیدا نہیں ہوا ہے اس کا کوئی خالق ہے. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون سورہ فاطر آیت 35 کے اندر اللہ نے ان کو جواب دیا کیا یہ لوگ بغیر کسی من غیر شیء بغیر کسی چیز کے ایسا ہی وجود میں آیا خامخواہ وجود میں آیا ام هم الخالقون یا انہوں نے اپنے آپ کو تخلیق کیا. نہیں ہر چیز کا خالق ہے اور وہ اللہ رب العالمین ہے وہی مسبب الاسباب ہے. کئی خداؤں کے لیے جو شریک کرتے اللہ کے ساتھ دوسرے تیسرے چوتھے ان پر رت میں فرمایا لو کان فیہما آلہا اگر کائنات میں کئی ایک اللہ ہوتے ایک کے سوا الا اللہ سوائے اللہ کے تو یہ بہت سارے الہوں کی جھگڑے کی وجہ سے لفسدتا
दुनिया में फसाद हो जाते। सूरह अंबिया आयत नंबर 32-22 में अंबियाए किराम के तमाम दावतों को ज़िक्र करने के साथ ये वाज़ेह कर दिया, इस कायनात को एक कादिर मुतलक अकेला अल्लाह रब्बुल आलमीन वही चला रहा है। मुशरिकीन मक्का भी अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह को एक मानते हैं। उनसे जब पूछा जाए आसमान को किसने पैदा किया, ज़मीन को किसने पैदा किया, वो कहते थे अल्लाह ने, लेकिन वो अल्लाह के साथ साथ गैरों को और वलियों को और बुतों को शरीक करते थे, जो बुज़ुर्गों के नामों पर बुत बनाए हुए थे। मुसलमानों का नज़रिया तौहीद बारी ताला के में बिल्कुल मुनफरिद है। वो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ात के लिहाज से भी यकता है, सिफात के लिहाज से भी वो यकता है, इबादत में भी वो यकता है। ये तीन अकसाम है तौहीद बारी ताला के। उसके ज़ात के बारे में अल्लाह ने पूरी एक सूरत नाजिल कर दी, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अस्समद बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, न उसका बाप है न उसका बेटा है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, न उसका कोई शरीक है। तो ये अल्लाह बिल्कुल मुनफरिद यकता है। फिर उसके सिफात के बारे में अल्लाह ने सूरह आराफ आयत नंबर 180 के अंदर इरशाद फरमाया, वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना, अल्लाह के बेहतरीन नाम और सिफात है, फदउहु बिहा, उन्हीं नामों के ज़रिए उसको पुकारो। और जो लोग अल्लाह के नाम में इल्हाद पैदा करते हैं उन पर अल्लाह ने नकीर और इनकार फरमाया। अल्लाह की सिफात सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह ने बयान किया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये तौहीद रुबूबियत है, वो रब है, वो खालिक है, वो मालिक है। और अर्रहमान अर्रहीम, ये तौहीद सिफात है, वो इंतहाई रहम करने वाला और मेहरबान है। और अल्लाह ने वजाहत के साथ यूँ फरमाया, लैस कमिस्ली शै, अल्लाह जैसे कोई कायनात में मखलूक नहीं है, लेकिन वह हुवा समीअ, वो अल्लाह सुनता है, अल अलीम जानता है। इसका माना यह है अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा, अल्लाह डायरेक्ट सुनता है, डायरेक्ट देखता है, लेकिन उसका देखना तुम्हारे बंदों के देखना जैसे नहीं है और उसका इल्म तुम्हारे इल्म जैसे महदूद नहीं है। लैस कमिस्ली शै, मखलूकात के सिफात से हटकर हैं। कैसे सुनता है, कैसे जानता है, वैसे सुनता है जैसे उसके लिए लायक है, वैसे वो इल्म रखता है। वो अलीम बिज़ाति सुदूर, दिलों की कैफियत को जानता है। उसके इल्म की कोई इंतहा नहीं, हम उसके कैफ और कुन तक हम नहीं पहुंच सकते हैं। इन तौहीद सिफात बारी ताला के बाद तौहीद रुबूबियत रब्बिल आलमीन के बारे में अल्लाह ने फरमाया, तौहीद इबादत, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जिसने सारे कायनात को तख्लीक की उसका हकदार, इबादत का हकदार सिर्फ अल्लाह रब्बिल आलमीन है। इय्याका नअबुद, हम तेरी इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, तुझ ही से हम मदद मांगते हैं। इसी मज़मून को सूरह इसरा आयत नंबर 23 के अंदर फरमाया, अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह, अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी इबादत नहीं करो। तो इबादत के लायक, तमाम तर इबादत के लायक नमाज, रोज़ा, हजी, ज़कात, सदक़ात, खैरात, रजा, तवक्कुल, और ये सारे की इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस अल्लाह की बंदगी में या अल्लाह के सिफात में किसी को अगर शरीक कर दिया अल्लाह के साथ, तो ये सबसे बड़ा जुल्म है, नाकाबिल माफ़ी है। इन्ना शिर्का लज़ुल्म अज़ीम, सूरह लुक़मान में सैयदना लुक़मान की नसीहत अल्लाह ने ज़िक्र की, आयत नंबर 13 है, बेशक शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। कि यानी खालिक को मखलूक की जगह पर, मखलूक को खालिक की जगह पर ये वज़ उशी फ़ी गैर महल, ये जुल्म है। दूसरे अल्लाह ने फरमाया सूरह निसा आयत नंबर 48 में, इन्नल्लाहा ला यग़फ़िर, अल्लाह कभी भी माफ़ नहीं फरमाता, अयुश्रक भी, ये कि उसके साथ किसी मखलूक को शरीक किया जाए, वह यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा,
उसके अलावा यग़फ़िर बख्श देता है, माफ़ कर देता है, मादू नज़ालिक इसके अलावा लिमन यशा जिसको चाहे, यानी अल्लाह के साथ किसी ने किसी मखलूक को उसके ज़ात सिफात इबादत में शरीक कर दी अल्लाह उसको कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। हाँ इसके अलावा उसमें नमाजों में इबादत में रियाजा में हराम कामों में कत्ल गारत जिना चोरी ढाका जो भी गुनाह सरजत हुआ है वो अल्लाह चाहे माफ़ कर देगा, अल्लाह चाहे सजा दे के माफ़ कर देगा। और जो सिर्फ अल्लाह के मानने वाले हैं उसको हमेशा कभी भी जहन्नम में नहीं डालेगा, वो अल्लाह के मशीयत के मुताबिक जब चाहे उसको जन्नत में डाल देगा। और तौहीद के अकसाम में से तौहीद हाकिमियत वमन लम यहकुम बिमा अंजलल्लाह फऊलाइका हुमुल काफिरून सूरह माईदा आयत नंबर 44 है, जिसने अल्लाह के नाजिल करदा हुक्म के मुताबिक फ़ैसला नहीं किया वो काफिर है, जो अल्लाह के कानून को नहीं मानता इनकार करता वो काफिर है। इन हुक्म इल्ला लिल्लाह सूरह यूसुफ़ आयत नंबर 40 है, हुक्म तो सिर्फ अल्लाह के ही चलेगा। अब यहाँ कोई हाकिम वक़्त ख्वाहिशात नफस के परस्तार होकर कोई फ़ैसला करता है उसको काफिर तो नहीं कहा जाएगा, वो फासिक गुनाहगार होंगे। लेकिन अगर ये अकीदा रखें कि अल्लाह का कानून नाकिस है, हमने जो कानून बनाया है काफिरों का कानून अफजल है कुरान के कानून के मुताबिक, तो उनके लिए ये हुक्म है। बाकी हुक्मरान हों या आवाम हों उनसे अगर कोताही हो जाए वो अल्लाह के कानून को मानते हुए उसको नाफिज नहीं कर सकता है या नहीं करता है तो उसका मामला फिस्क और फजूर और कबीरा गुनाहों में शुमार हो सकता है, उसका मामला अल्लाह के पास चाहे माफ़ कर दे चाहे सजा दे। इस मज़मून का ख़ुलासा ये कि अल्लाह के मुनकिर जो हैं वो उसको काफिर कहलाएंगे, अल्लाह को मानते हैं वजूद बारी ताला को लेकिन उसके ज़ात में उसके सिफात में उसके अफ़ाल में गैरुल्लाह को शरीक कर दे तो उसको मुशरिक कहलाएंगे, ये कभी भी माफ़ नहीं होंगे। इसकी दलील अल्लाह रब्बुल आलमीन मुश्किल कुशा हर मुश्किल अल्लाह ताला ही को कादिर मुतलक हाजत रवा समझा जाता है, उसके बारे में सूरह यासीन आयत नंबर 74-75 में अल्लाह ने इरशाद फरमाया वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाह उन्होंने बना लिए मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा आलिहतन बहुत सारे माबूद कई माबूद लअल्लहुम ताकि ये जो माबूद हैं यंसुरून उनकी मदद किए जाए ला यस्ततिउना नसरहुम ये माबूद जो है उनकी मदद नहीं कर सकते हैं नहीं वो माबूद ताकत रखते हैं ला यस्ततिउन नहीं ताकत रखते हैं वो माबूद जिनको उन्होंने माबूद बनाया रब बना दिया नसरहुम उनकी मदद करने की ताकत नहीं वहुम जबकि वो मुशरिकीन खुद तो लहुम खुद उन बुतों के साथ जुंदुन लश्कर है हमायती है उसके साथ ये सब मुहज़रून जहन्नम में हाजिर किए जाएंगे सबको अल्लाह कट्ठे जहन्नम में दाखिल कर देंगे जो जिन बुतों की पूजा करते थे या सूरज के परस्तार है गैरुल्लाह के परस्तार है। हाँ अगर नबियों की वलियों की बंदगी करें तो नबी वली उस दिन जो है ऐलान बरात करते करेंगे अंत कुलता ए नबी ईसा सलाम आपने उनको कहा था कि इत्तखिज़ूनी आलिहा मुझे इलाह बना दो तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हर नबी बरात का ऐलान करेंगे। अल्लाह से दुआएं अल्लाह हमें अल्लाह की अज़मत और शान तकद्दुस और सिफात जलीला अज़ीमा को समझते हुए उसके सामने आजिज़ी इनकिसारी के साथ सजदे रेज़ उसकी इबादत करने की तौफीक अता फरमा, हर किस्म की अल्लाह के ज़ात सिफात में शिर्क से इज्तनाब करने की तौफीक अता फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।